अगर आपके पास Redmi का कोई भी स्मार्टफोन है, MI का या Xiaomi का कोई भी स्मार्टफोन है और उसमें आपको जो स्पीकर प्रॉब्लम हो रही है, यानी कि जब कोई कॉल करता है और तब आप सॉन्ग नहीं सुन पाते हैं या कोई वीडियो नहीं देख पाते हैं, ठीक है, या तो आपका स्पीकर वर्क ही नहीं कर रहा है, तो दोस्तों आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा। यहाँ पे मैं आपको 2-3 सेटिंग बताऊंगा, वो आपको अपने स्मार्टफोन में करनी होगी और आपका स्मार्टफोन में जो स्पीकर की प्रॉब्लम है वो 100% सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए इस वीडियो को हम आगे बढ़ाते हैं और बताते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि यहाँ पे मैं इस तरह की वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो चलिए चलते हैं, बताते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने जाना है मोबाइल की सेटिंग के अंदर। जैसे आप मोबाइल की सेटिंग के अंदर जाएंगे, यहाँ पे आपको ऊपर ही मिल जाएगा सॉफ्ट, यानी कि अबाउट फोन पे आप जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको मिलेगा सिस्टम अपडेट पे क्लिक करना है। आपको देखना है यहाँ चेक फॉर अपडेट पे क्लिक करके आपके फ़ोन के अंदर कोई सॉफ्टवेयर अपडेट तो नहीं आया है, उससे आप यहाँ से अपडेट कर लीजिए, ठीक है। अगर ये आपके में अपडेट नहीं आया है तो यहाँ से आपको बैक चलना है। फिर यहाँ पे आपको सर्च बार में लिखना है नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट, इस तरीके से ये लिखेंगे। अब आपको फर्स्ट नंबर की जो यहाँ पे मिलेगी रेड कलर से हो जाएगी, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको रीसेट सेटिंग कर लेनी होगी। इस पर क्लिक करके यहाँ पे आपको अपना कोड डालिए, पासवर्ड डालिए और कंफर्म करके इसे आप रीसेट कर दीजिए, ठीक है। रीसेट करेंगे तो आपका जो सॉफ्टवेयर के अंदर जो इशूज़ होता है वो सही हो जाएगा, ठीक है। एक काम और आपको करना है, फिर तीसरी सेटिंग क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको सिंपल से फिर सेटिंग में जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, ये आप देख सकते हैं इस तरीके से डिस्प्ले के नीचे है। इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको ये देखना है कि आपके जो साउंड है, यानी कि जो आप गाना वाला म्यूजिक इस तरीके से सुनते हैं, तो ये आपका यहाँ से कम तो नहीं है, तो इसे आप बढ़ा दीजिए, ठीक है, जैसे कि आप अभी देख सकते हैं, ठीक है। इससे अलार्म वाला भी बढ़ा दीजिए, ठीक है, इस तरीके से। और आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं ये ऑप्शन, जैसे कि वाइब्रेट वगैरह यहाँ से आपका ऑन तो नहीं है, ये है तो यहाँ से बंद कर दीजिए, ठीक है, ऑफ कर दीजिए इसे आप, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पे मिलेगा एडिशनल सेटिंग, इस पर क्लिक करना है। अगर यहाँ पे आप अपने हिसाब से करना चाहते हैं, जैसे कि आप साउंड डिलीट बंद करना चाहते हैं, स्क्रीन साउंड बंद करना चाहते हैं, टैप साउंड बंद करना चाहते हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ एडजस्टमेंट कर लीजिए, ठीक है। दोस्तों ये टिप्स अगर आप फॉलो करते हैं तो 100% आपके फ़ोन के अंदर जो सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम है वो सही हो जाएगी। उसके बाद आप अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके ऑन भी कर सकते हैं, ठीक है। और लास्ट में केवल एक सेटिंग ये बचती है कि आप अपने फ़ोन को हार्ड रीसेट कीजिए, ठीक है। अब आपका फ़ोन Redmi Note 5 है या Redmi Note 10 है, ठीक है, कोई भी स्मार्टफोन है उसे आप सर्च कीजिए कि Redmi Note 10 को हम हार्ड रीसेट कैसे करें, तो YouTube पे ढेर सारी वीडियो मिल जाएंगी, वो उसमें आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। अगर आप कहेंगे तो मैं एक डेडिकेटेड वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं स्पीकर 2 हैं, ठीक है, तो आपको एक काम और करना है, इन्हें आप इस तरीके से करिए, ठीक है, इस तरीके से, तो यहाँ पे ये भी प्रॉब्लम कभी कभी सही हो जाती है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो में बता लेता हूँ, मैंने आपको टिप्स बताए वो आपको फॉलो करने को। मिलता हूँ मैं अगली वीडियो में, तब तक इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।